गाइस वेलकम बैक टू अवर चैनल। सो आज की वीडियो में बताऊंगा, अगर आपको भी Redmi 9 में साउंड प्रॉब्लम आ रही है तो आज की वीडियो में इसका सॉल्यूशन बताऊंगा। दरअसल Redmi 9 का जो अभी अपडेट आया था उसमें कुछ ग्लिच था जिसके कारण साउंड प्रॉब्लम आ रही है बहुत सारे यूजर्स को। इसका सॉल्यूशन बताऊँगा आज की वीडियो में। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो हमें क्या करना पड़ेगा, अपने डिवाइस की सेटिंग है उसको ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का, तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे साउंड एंड वाइब्रेशन पे तो यहाँ पे हमें डिफरेंट टाइप्स के ऑप्शन दिखेंगे। तो सबसे पहले आपको एक बार अपने डिवाइस के रिंग टोन है उसको चेंज करके देख लेना है और जो भी साउंड है उनको एक बार फुल करें। सारी वॉइस है जो भी अलार्म रिंग टोन सभी को फुल कर दें अपने डिवाइस की और फिर नॉर्मल कर दीजिएगा। तो ये सब करने के बाद हमें एक और ट्रिक है उसको अपनाना है। तो यहाँ से हमें नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने पे एक ऑप्शन दिखेगा हमें, तो यहाँ पे साउंड असिस्टेंट पे क्लिक करना है और यहाँ पे एडजस्ट मीडिया साउंड इन मल्टीपल ऐप्स इसको ऑन कर देना है और मल्टीपल ऑडियो सोर्स को भी ऑन कर देना है। तो इन दोनों फीचर को टर्न ऑन कर देना है। इनको ऑन करने के बाद हमें एक और इम्पोर्टेंट स्टेप है उसको फॉलो करना है। तो ये दोनों फीचर बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आपके डिवाइस में साउंड नहीं आ रही है, स्पीकर वर्क नहीं कर रहा है, तो इन दोनों फीचर को ज़रूर ऑन करें। तो वन बाय वन मैंने इनको ऑन कर दिए और इसके बाद यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करता हूँ मैं। नीचे स्क्रॉल डाउन करने पे एक ऑप्शन दिखेगा हमें, तो देख सकते हो आप यहाँ पे मैं नीचे स्क्रॉल कर रहा हूँ और यहाँ पे साइलेंट मोड है इसको ऑफ कर देना है। अगर आपके डिवाइस में साइलेंट मोड ऑन है तो इसके कारण भी प्रॉब्लम आती है आपकी साउंड की, तो इसको भी ऑफ कर देना है। इसको ऑफ करने के बाद हमें फिर से नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा हमें साउंड इफेक्ट का। तो साउंड इफेक्ट वाले ऑप्शन पे हमें सिंपली क्लिक कर देना है और यहाँ पे हमें प्रेजेंट है इसमें हमने वीडियो सेलेक्ट की है, तो हमें इससे क्या करना है चेंज करके वॉइस पे क्लिक कर देना है। तो जैसे यहाँ पे मैं वॉइस पे क्लिक करूँगा तो इसके बाद भी एक और ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है। तो जैसे यहाँ पे मैं वॉइस पे क्लिक करता हूँ तो देख सकते हो अभी हमारा जो साउंड सोर्स है वो वॉइस हो जाएगा। तो ये सब फीचर ऑन करने के बाद एक बार अपने डिवाइस को रीस्टार्ट कीजिएगा और ट्राई कीजिएगा। 5 मिनट बाद आपकी जो भी प्रॉब्लम आ रही थी वो बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी।